मेरे पीछे का नजारा देख ही रहे होंगे, ये है राजस्थान से थोड़ा सा कुछ करना चाहिए यहाँ पे। बार बार विसल बजा के बताते हैं कि जान दिख रही है, वहां तक गया था सामने महादेव जी के दर्शन करने। ये देखो हमारा में से जो झरना गिर रहा है, देखो काफी सारी पब्लिक से 4 रुपए जो राजस्थान से यहाँ पे पेट्रोल की रेट ज्यादा है। अरे 8 लाइन दिल्ली मुंबई एक Last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. I hope you get what you're looking for, but babe, with me, you close the door on everything we could have been. Don't go thinking we could be friends. No, you can't bring us back from the dead. 'Cause when you know, you know, and when you don't, when it ends, it ends. When it ends, it ends. I really thought. सो है गाइस, आज मैं आपको लेके आया हूँ एक बहुत ही शानदार पिकनिक स्पॉट जो कि है राजस्थान और एमपी की सीमा के बीच, यानी मध्य प्रदेश की सीमा के बीच में। आप मेरे पीछे का नज़ारा देख ही रहे होंगे, ये है राजस्थान का और मध्य प्रदेश का मिनी गोवा। मिनी गोवा में आप देख सकते हैं आज है संडे और फुल पब्लिक एंजॉय कर रही है। हम भी आए हैं कोटा से यहाँ पर एंजॉय करने के लिए। आज का ब्लॉग खास आपके लिए, अगर आप आसपास कोई अच्छा पिकनिक स्पॉट देख रहे हैं तो इससे शानदार पिकनिक स्पॉट नहीं होने वाला है। ये है मिनी गोवा और यहाँ के नज़ारे आपको दिखा देता हूँ पहले। तो किसी भी प्रकार के से कोई परेशानी नहीं आने वाली, बिल्कुल। और ये देखो, ये भैया और भी आए हैं पिकनिक मनाने। कहाँ से आए हो भैया? राजस्थान चेचड़ से। मजा आ रहा है नहीं आ रहा? बढ़िया जगह ना एकदम। ये देखो, और काफी सारी फैमिली देखो यहाँ पर पिकनिक मनाने आई है। ये देखो सब बच्चे जवान सब एंजॉय कर रहे हैं, तो हम भी आए हैं मजे लेने। प्रशासनिक सेवा का अभाव है यहाँ, है ना? हाँ, प्रशासन की तरफ से थोड़ा सा कुछ करना चाहिए यहाँ पे। टॉयलेट नहीं है, कोई कुछ भी व्यवस्था नहीं है। लेडीजों के लिए टॉयलेट वगैरह नहीं है और कपड़े चेंज करने की जगह नहीं है। बाकी थोड़ी दुकानें स्टॉल भी प्रशासन की तरफ से लगनी चाहिए। तो चाहिए कि यहाँ थोड़ा सुविधा करें ताकि काफी सारी भीड़ है, पब्लिक है। यहाँ भुट्टो का भी आनंद ले रहे हैं लोग। बड़ी बड़ी चट्टाने जिन पे कूद कूद के नहाने का मजा ले रहे हैं लोग, देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो अब हम भी पीछे नहीं रह सकते, पीछे नहीं रहेंगे और मजे लेंगे गोवा के नहाने का। गोवा में हम आए हैं यहाँ पर देखो मिनी गोवा में नहाने के लिए, तो बस मजे लेने वाले हैं मिनी गोवा में नहाने के। कपड़े चेंज कर लेता हूँ। और ये यहाँ पे ज्यादा आगे नहीं देना जाना अंकल जी, है ना, यहाँ पे बार बार विसल बजा के बताते हैं कि ज्यादा आगे नहीं जाना वरना हम बचाने नहीं आएंगे। और अब मजा लेते हैं अपन भी पिकनिक स्पॉट का शानदार वाला। जैसे समुद्र में लहरें आते हैं उस टाइप से देखो ये। और जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी आपको पानी पानी दिखने वाला है, दूर दूर तक, बहुत दूर दूर तक देखो आप पानी पानी है। और लोग आनंद ले रहे हैं तैराकी का, फोटोग्राफी का। ये देखो आप क्या मज़े आ रहे हैं यहाँ पे। बहुत ही शानदार पिकनिक स्पॉट है और पानी तो इतना मज़ेदार है। ये देखो हमारी फैमिली मजे ले रही है, ये देखो। बस तो अब हम भी नहीं रह सकते भाई लोग, अपन भी चले। मजा आ रहा है नहीं आ रहा? लोग भी आ चुके हैं नहाने के लिए, समुद्र में उतर चुके हैं। I am from Canada. ले ओए ओए भाई ला। तो गाइस फाइनली हम लोग पानी में उतर चुके हैं और मेरे पीछे देख सकते हैं आप, बिल्कुल समुद्र सा नजारा आ रहा है। और यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे एंजॉय कर रहे हैं फुल, ये। और हमारी फैमिली इस साइड एंजॉय कर रही है। और ये सामने देखो हमारे फूफा जी मजे ले रहे हैं, ये। Last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. I hope you get what you're looking for, but babe, with me, you close the door on everything we could have been. Don't go thinking we could be friends. No, you can't bring
ये जो सामने चट्टान दिख रही है ना, इस पे जो काले काले निशान हो रहे हैं, वहां तक इसकी भराव क्षमता है। आप समुद्र की तरह पानी है, बहुत दूर दूर तक देखो आप, पानी पानी है। और काफी पब्लिक एंजॉय कर रही है, मजे ले रही है। डर गए यार, बाबू डर गया डर गया डर गया डर गया डर गया डर गया बाबू डर गया। तो भाई बहुत शानदार मजा आ रहा है, पूरी फैमिली मजे ले रही है। Last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. I hope you get what you're looking for, but babe, with me, you close the door on everything we could have been. Don't go thinking we could be friends. तो गाइस अभी मैं वो सामने चट्टान दिख रही है, वहां तक गया था और मुझे तैरना आता है। आप लोग ऐसे रिस्क न ले, तैरना आता है, उसके बावजूद भी ये लहरें के साथ जो है फूलने लग गई। बाकी आप देख सकते हो बहुत मजा आ रहा है, ये पूरी फैमिली खूब एंजॉय कर रही है। Doing all that again, even for one night, to see where it went. Here's the thing, you made your bed, I just got your stay out of my head. No, you can't bring us back from the dead, 'cause when you know, and when you don't, when it ends, it ends. When it ends, it ends. End of the road, nowhere to go. You cut the ties, you burn the road. So don't let me see your name. सो गाइस फाइनली मिनी गोवा का मजा ले लिया हम लोगों ने, और शाम को 4 बज चुके हैं। 2 बजे हम आए थे, 2 घंटे हो गए। और अभी यहाँ से चलते हैं छोटे बड़े महादेव, क्योंकि वो पास में ही है और काफ़ी खूबसूरत प्राकृतिक जो है वहाँ पर झरने बहते हैं, तो वो भी आपको दिखा देते हैं नज़ारे। फटाफट से चलते हैं, नहीं तो फिर शाम हो जाएगी और जंगल का पूरा एरिया है, तो जल्दी चलते हैं यहाँ से। और काफ़ी इंजॉय करा हमने यहाँ पे, देखो आप, काफ़ी मज़ा आया। और अब फिलहाल यहाँ से वहाँ चलेंगे छोटे बड़े महादेव जी, वहाँ पे दर्शन करेंगे। अभी बाबू कहाँ है? बाबू आ गया ना अंदर ही, ले चाबी पकड़। फुल ड्रेस में हमारा गोलू। जो है यहाँ पर वैन है, टूरिस्ट वैन है, वो भी देखो लोग टूरिस्ट वैनों से भी आ रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी जगह है ये मिनी गोवा, जो कि फेमस है। Even for one night, to see where it went. Here's the thing, you made your bed, I just got your stay. गाइस आप देख सकते हैं ये पूरा ग्रास लैंड है, जो कि गांधी सागर के पूरे डूबने के क्षेत्र में आता है। ये जितना भी है, ये यहाँ पे पूरा जो है पानी हो जाता है काफ़ी सारा। और इसी वजह से गवर्नमेंट यहाँ पर किसी तरीके की सुविधा नहीं कर रही, क्योंकि यहाँ पे पता नहीं है कब कितना पानी आ जाए। लगभग ये जो आपको ग्रास लैंड दिख रहा है, यहाँ पे भी 10-10 फुट पानी होता है। तो इस वजह से अभी तक यहाँ पर कोई सुविधा नहीं है। बस ये है कि पानी उतरता है तो लोग यहाँ का पिकनिक स्पॉट बना लेते हैं। बाकी आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार नज़ारा है, जैसे विदेशों में होता है उस टाइप से पूरा ग्रास लैंड है। और अभी तो काफ़ी लोग आ रहे हैं, अभी 4 बज चुके हैं शाम के, लेकिन फिर भी देखो काफ़ी लोग आ रहे हैं। और पुलिस प्रशासन के द्वारा यहाँ पर कुछ गार्ड वगैरह लगाए हुए हैं। बाकी तैरने वगैरह की कोई व्यवस्था नहीं है, इसलिए अपनी सेफ्टी से आए। और अब हम चलते हैं यहाँ से छोटे बड़े महादेव जी। Last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. मिनी गोवा से आ चुके हैं अब छोटे बड़े महादेव जी, और बड़े महादेव जी के हम लोग एक आश्रम में रुके हुए हैं। अभी बहुत ही सुंदर और शानदार पहाड़ी एरिया है, अभी आपको दिखाएंगे। ये जो पीछे दिख रही है वो पहाड़ी हल्की हल्की सी दिख रही है, यहाँ पीछे पहाड़ है बहुत बड़ा। और सुबह जल्दी घर से निकल लिए थे 9 या 10 बजे के आसपास, तो हम लोगों ने अभी तक खाना वगैरह कुछ खाया नहीं है, तो पूरा खाना हम लोग बना के खाना खा रहे हैं। देखो आप, यहाँ पर हम लाए स्पेशल हमारे राजस्थान की दाल बाटी, उसमें है भिंडी मसाला, हरी मिर्ची, ये है। सब लोग खाना खा लेते हैं, काफ़ी टाइम हो गया, 3 साढ़े 3 बज गई, अभी तक खाना खाया नहीं हम लोगों ने, तो अब खाना खा लेते हैं फटाफट से। फिर यहाँ से महादेव जी के दर्शन करेंगे बड़े के, फिर चलेंगे छोटे महादेव जी के, और उसके बाद में
फिर निकलेंगे कोटा के लिए। तो अभी फ़िलहाल तो खाना वाना खा लेते हैं। Last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. I hope you get what you're looking for. But babe, with गाइस हम me, लोगों ने खाना वगैरह खा लिया और बड़ा जम के खाना खाया सभी लोगों ने। और अब हम लोग जा रहे हैं सामने महादेव जी के दर्शन करने। आप देख सकते हैं ये जो पहाड़ दिख रहा है आपको बहुत ऊंचा, यहाँ से झरना गिरता है नीचे और नीचे एक तालाब भी बना हुआ है जहाँ पे नहाते हैं सभी लोग। और बहुत शानदार तीर्थ स्थान है। देखो ये भैया और सब नहा के आ रहे हैं, गीले हो रहे हैं सब। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं अभी बड़े महादेव जी। और यहाँ पर देखो ऊपर पहाड़ में से जो झरना गिर रहा है, देखो काफ़ी सारी पब्लिक उस झरने में नहा रही है। देखो सभी लोग एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पर देखो एक बीच में ये कुंड भी बन रहा है, वो बन रहा है वहाँ से जो झरना गिरता है ऊपर से उसका पानी सीधा यहाँ पे कुंड में गिरता है। और यहाँ पे कुंड में जो झरना गिरता है वो पानी फिर आगे यहाँ से जंगल में चला जाता है। तो उसकी वजह से यहाँ कुंड बन रहा है। काफ़ी लोग नहा रहे हैं यहाँ पे देखो, और भीड़ बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। और बिल्कुल चट्टानों के नीचे देखो आप, मैंने गेपरनाथ महादेव दिखाया था उसी टाइप में, उतना गहरा नहीं है, वहाँ ज़्यादा गहराई थी पर उसी टाइप में देखो आप। मेरे सर के ऊपर है सब पेड़ पौधे चट्टाने। काफ़ी मज़ा आ रहा है लोगों को। तो गाइस अपन भी नहाने के लिए तैयार हैं। अब सूख गया तो मन नहीं कर रहा, सोच रहा हूँ कि एक बार नहा लूँ। आए हैं महादेव जी के यहाँ पे तो नहा लेते हैं एक बार। बाकी ये आप देख सकते हो यहाँ कुंड है और काफ़ी पब्लिक एंजॉय कर रही है। मन तो मेरा भी हो रहा है। काफ़ी आ रहे हैं, ओ काफ़ी ठंडा पानी है यहाँ पे। मजा आ रहे हैं। ये देखो last time we talked, you had nothing to say. You chose to walk, give what we had away. I hope you get what you're looking for. But babe, with me, you close the door. तो फाइनली गाइस नहा धो के हो गए रेडी और बढ़िया शानदार झरने में नहाए। एक बार तो पहले वहाँ नहाए थे हम मिनी गोवा भानपुरा, और अभी ये है भानपुरा बड़ा महादेव मंदिर। तो धो के कंप्लीट हो चुके हैं, कपड़े वगैरह पहन लिए। और बहुत ही सुंदर स्थान है यहाँ पे बड़ा महादेव जी, जो भानपुरा में है, एमपी में पड़ता है। एमपी और राजस्थान बॉर्डर है ये। तो बस अब यहाँ से निकलते हैं, रास्ते में कहीं रुक के एक अच्छी सी चाय पियेंगे और फिर सीधा 8 लाइन पकड़ेंगे। 8 लाइन से सीधा निकलेंगे अपन। आपको अगर हो सका दरा की जो टनल है, बहुत बड़ी टनल है, अभी जो लेटेस्ट वो खुली है, अगर वो चालू होगी तो उसी में से निकलेंगे। तो आपको वो भी दिखाऊंगा मैं टनल को। और अगर नहीं निकलेंगे तो शॉर्टकट तो वही जो मुकुंदरा नेशनल पार्क है उसी में से निकलेंगे। बाकी अगर टनल चालू होगी तो टनल में से ज़रूर निकलेंगे, तो आपको दिखा दूंगा। तो 8 लाइन पकड़ेंगे, ये सीधा पड़ेगा, बहुत सीधा रास्ता पड़ेगा ये। हम लोगों ने पेट्रोल भराया और आपको एक चीज़ बता देता हूँ, राजस्थान से
3 रुपये लीटर ज़्यादा है यहाँ पे पेट्रोल। राजस्थान में 112 रुपये और 83 पैसे हैं, यहाँ पे 116 रुपये 96 पैसे हैं। लगभग 3 से 4 रुपये जो राजस्थान से यहाँ पे पेट्रोल की रेट ज़्यादा है। सो गाइस, पहले हम आए थे 4 लाइन होके, वो थोड़ा हमें दूर पड़ गया था, और अब हम लोग जा रहे हैं 8 लाइन दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे से। तो अब आप देख सकते हैं 8 लाइन कितना प्यारा बना हुआ है। हमारे कोटा से और सवाई माधोपुर के जो बीच में बना हुआ है वो 1 नंबर रद्दी 8 लाइन है, उससे अच्छा तो 4 लाइन है, पर ये वाला जो 8 लाइन है बहुत ही प्यारा बना हुआ है, 1 नंबर। और गड्ढे हैं, हल्के फुल्के गड्ढे हैं इधर, लेकिन हाँ, बाकी 1 नंबर है, शानदार वाला 8 लाइन है। और ये हमारा इस पे टाइम भी बचेगा। पहाड़ दिख रहा है ना आर पार, इसमें मतलब लगभग 4 या 5 किलोमीटर चलना पड़ेगा इसमें अंदर। बहुत बड़ी टनल है, तो देखते हैं अंदर से एंट्री है नहीं है या बाहर से ही निकाल रहे हैं। फाइनली हम लोग देखो टनल में घुस चुके हैं। बहुत बड़ी टनल है भाई साहब, देखो आप क्या शानदार टनल है। ये है मुकुंदरा नेशनल हाईवे 8 लाइन की टनल, जो मुंबई नेशनल हाईवे उसकी बहुत बड़ी टनल है। देखो आप, बाबू देखो, बहुत शानदार टनल है, बहुत लंबी है टनल ये। मजा आ गया ना? देखो तो सही। अरे देखो तो सही यार, ओ यार, बहुत बड़ी टनल है भाई साहब, बहुत बड़ी। देखो आप, इसके ऊपर पूरा का पूरा पहाड़ है, सेंचुरी है ऊपर। इसके ऊपर मुकुंदरा टाइगर रिजर्व है ऊपर, और नीचे हम लोग चल रहे हैं टनल के अंदर। और फर्स्ट टाइम मैं इतनी बड़ी टनल में से निकल रहा हूँ, क्योंकि अपने जम्मू कश्मीर साइड तो ऐसी काफ़ी सारी टनल बनी हुई है। ओह, पहाड़ों से जो पानी रिस रहा है ना, वो अभी इसमें आ रहा है पहाड़ों। हाँ, टनल के बाहर निकल चुके हैं और काफ़ी मज़ा आया। बहुत ही शानदार मूवमेंट था, बहुत ज़बरदस्त मज़ा आया। पहली बार इतनी लंबी टनल से हम लोग निकले हैं। तो फाइनली हम लोग बाहर आ चुके हैं और जाते टाइम हमें लग रहा था कि हम काफ़ी लंबे गए हैं, 120, 30, 40, 50 किलोमीटर कितना भी जोड़ लो, लेकिन आते टाइम ऐसा लग रहा है कि जैसे हम 1 घंटे में आ गए। जाते टाइम हमें 3 घंटे लगे थे, अभी 1 घंटे में UPI गरज। Last time we talked, you had nothing.